हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हरियाणा सरकार के विभिन्न विभागों में कार्यरत क्लर्कों के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए जो एससीटीसी फॉर्म है वो निकल चुके हैं। आप यहां पर देख भी सकते हो। हार्टोन का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर अगर आप देखेंगे तो स्टार्टिंग डेट फॉर सबमिशन ऑफ ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है वो 8/8/2022 यानी आज से ही 8 अगस्त से जो फॉर्म है वो भरने शुरू हो गए हैं। क्लोजिंग डेट फॉर सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन होगी 15 अगस्त 2022 यानी अंतिम तिथि एससीटीसी फार्म भरने की हार्टोन की 15 अगस्त है और 8 अगस्त 2022 से जो फार्म है वो भरने शुरू हो गए हैं। क्लिक हेयर टू डाउनलोड ई एडमिट कार्ड, और ई एडमिट कार्ड जो है वो 18 अगस्त 2022 से डाउनलोड होने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, जो हार्टोन का टाइपिंग टेस्ट है क्लर्कों के लिए अति आवश्यक है पास करना, क्योंकि उनका जो एनुअल इंक्रीमेंट है तभी लगेगा जब उनका जो टाइपिंग टेस्ट है वो पास हो जाएगा एससीटीसी का। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपका पेपर क्लियर नहीं हुआ है तो आप फार्म भर सकते हो। आज से ही इसकी जो फार्म भरने का जो काम है वो शुरू हो गया है और 15 अगस्त 2022 तक आप फार्म भर सकते हो। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें विकास सर ऑफिशियल, क्योंकि ऐसी एजुकेशनल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।